फैक्ट नंबर 1, कैंचुओं का कोई भी लिंग नहीं होता। इनमें नर और मादा दोनों के ही जननांग मौजूद होते हैं। फैक्ट नंबर 2, कभी भी गिलहरियों के बच्चे अपने परिवार से बिछड़ जाते हैं तो दूसरी गिलहरियां उस बच्चे को गोद ले लेती हैं। फैक्ट नंबर 3, काकापो। ये पक्षी दिखने में बेहद ही अजीब सा ही नजर आता है। इस पक्षी के कई सारे पंख होते हैं, लेकिन उनसे वो उड़ नहीं सकता है।